नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे आर एस सी टेक्नीशियन वर्ल्ड। ये मेरा नया यूट्यूब चैनल नाम है। इसे मैंने आज ही अपडेट किया है। आज हम जानेंगे सी एस आर के बारे में। कंप्रेसर का कॉमन स्टार्टिंग और रनिंग पॉइंट हम कैसे निकालते हैं। चलिए दोस्तों, आज जानते हैं हम कंप्रेसर का कॉमन स्टार्टिंग और रनिंग पॉइंट कैसे निकालते हैं। हम ज़्यादा करके तो हम इसी क्लाइमीटर से हमको तीनों पॉइंट ट्रेस करके निकालना होता है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले यहाँ 3 पॉइंट बना लेते हैं। जैसे कंप्रेसर में 3 पॉइंट होते हैं, उसी तरह यहाँ पे भी 3 पॉइंट बनाएंगे। उसके बाद में एक पॉइंट को x, दूसरे पॉइंट को y, तीसरे पॉइंट को z वैल्यू देंगे। और यहाँ पे भी हम x y, y z, x z ये तीन यहाँ हम ऐसा लिख देंगे। उसके बाद में हम एक्स वाई को देंगे 15, यहाँ पे भी हम लिख देंगे एक्स वाई 15। उसके बाद में हम वाई जेड को लिख देंगे यहाँ पे 20, यहाँ पे भी वाई जेड को हम लिख देंगे 20, और यहाँ पे एक्स जेड को लिख देंगे हम 17। यहाँ एक्स जेड को लिख देंगे हम 17। उसके बाद में हम अभी सबसे पहले हमको यहाँ देखना है कि हमें अपना कॉमन स्टार्टिंग और रनिंग पॉइंट निकालना है। तो उसके लिए हमें सबसे पहले एक बात हमेशा ध्यान रखनी है कि कॉमन पॉइंट सबसे ज़्यादा जो वैल्यू होती है उसके सामने वाला कॉमन पॉइंट होता है। यहाँ सबसे ज़्यादा वैल्यू यहाँ पे वाई जेड की है 20, है ना। सबसे ज़्यादा यहाँ पे वाई जेड की सबसे ज़्यादा वैल्यू ये वाली है। तो इसके सामने वाला जो पॉइंट है एक्स पॉइंट, ये आएगा कॉमन। कंप्रेसर का कॉमन हमारा मिल गया। अब उसके बाद में इसी तरह से हम देखते हैं, जैसा हमारा स्टार्टिंग पॉइंट होता है, हम जैसा स्टार्ट करते हैं हम, तो उसके लिए हमारा स्टार्टिंग पॉइंट रहता है और एक रनिंग पॉइंट रहता है। तो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट जो रहता है सबसे कम रहता है, जिसकी वैल्यू सबसे कम रहती है उसके अपोजिट वाला स्टार्टिंग पॉइंट हमारा, और बचा हुआ है एग्जिट, उसके अपोजिट वाला रनिंग पॉइंट। ठीक है, ये देख लीजिए। एक और हम इसमें एग्जांपल ले लेते हैं, जैसा कि 70, 90 और 40। ये हमने एक और ले लिया यहाँ पे 70, 90, 40। इसको हम लाइन दे देते यहाँ पे ए बी सी, यहाँ पे भी हम लिख देते ए बी, बी सी और ए सी। अभी यहाँ पे भी हमें वही करना है जहाँ जो हमने यहाँ पे कहते हैं कि सबसे ज़्यादा वैल्यू यहाँ पे वाई जेड की थी। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा हमारी जो वैल्यू है वहाँ पे 90 है। 90 मतलब बी सी की जो है, ये सबसे ज़्यादा वैल्यू हमारी बी सी की है 90। यहाँ पे भी हम लिख देंगे बी सी 90, सबसे ज़्यादा वैल्यू। तो इसके सामने वाला जो पॉइंट रहता है वो आएगा कॉमन। कोई बड़ा काम नहीं है इसमें। उसके बाद में हमारा जो सबसे कम पॉइंट हमें देखना है, अभी सबसे कम पॉइंट हमारा ए सी है। ए सी हमारा कितना दिया है यहाँ पे 40, हमारा ए सी है 40। तो उसके अपोजिट वाला जो पॉइंट आता है वो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट। हमेशा एक बात ध्यान रखना है कि रनिंग पॉइंट से स्टार्टिंग पॉइंट की जो वैल्यू होती है वो कम होती है, तो उसके अपोजिट वाला ही स्टार्टिंग पॉइंट होता है हमारा। और बचा हमारा 70, 70, ए बी 70, ये हमारा रनिंग पॉइंट है। रनिंग पॉइंट है हमारा, ये देख लीजिए, अच्छे आप लिख लीजिए इसको। आइए दोस्तों, आपको हम क्लैममीटर के द्वारा भी समझा दें कि क्लैममीटर में अगर हमें सी एस आर चेक करना है तो कौन से फंक्शन में जाके हमें सी एस आर चेक करना है। सबसे पहले तो मैं क्लैममीटर की लाइट ये सेट कर लेता हूँ। आइए दोस्तों, हम इसमें देखते हैं अभी क्लैममीटर में हम सी एस आर कौन से ऑप्शन में, मतलब कौन से फंक्शन में जाके चेक करेंगे। यहाँ पे अपना मीटर सेट कर लेता है। उसके बाद में मैं यहाँ पे होल्ड से अपना लाइट चालू कर लेता हूँ क्लैममीटर का। यहाँ पे मैंने कंटिन्यूटी और बजर का जो ऑप्शन है इस पर इसको रख दिया है। उसके बाद में मैं सिलेक्ट का बटन दबाऊँगा अपना, ये आ गया कंटिन्यूटी, और एक बार दबाऊँगा तो ये आएगा बजर। इसी पे जाके हम देख लीजिए, इसमें जाके हम कंप्रेसर का सी एस आर टर्मिनल पॉइंट चेक करते हैं। उसमें उसी से हम सी एस आर चेक करते हैं। दूसरा हम
फ़ैन मीटर का अगर हमें चेक करना है तो हम इसी से चेक करेंगे। धन्यवाद। तो ये था हमारा आज का वीडियो सीएसआर पे, जिस पे हमने आज कॉमन रनिंग स्टार्टिंग का देखिए कि हमने किस तरह से कॉमन स्टार्टिंग रनिंग पॉइंट हमने निकाला है। हमेशा एक बात हमें ध्यान रखना है कि कॉमन पॉइंट जब हम निकालते हैं तो कॉमन पॉइंट का जो वैल्यू होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, और स्टार्टिंग पॉइंट का जो वैल्यू होता है वो सबसे कम होता है। हमें ये ध्यान रखना चाहिए। और वीडियो को देख लीजिए आप, आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होगा। कभी आपको फील्ड में अगर सीएसआर निकालना है, कभी होता है कि कंप्रेसर में लिखा हुआ नहीं होता है तो हमें निकालना होता है क्लैम मीटर से, तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो साबित होगा। और वीडियो को सब्सक्राइब कर ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।